पूरा टोटल दिया हुआ इस टाइम मैंने। और इतनी यहाँ पे तो बहुत तेज़ भागती थी, पर ये पकड़ नहीं है अभी पिकअप। पूरा पंजा दिया हो लेकिन उठ नहीं रही। पीसी की लाइट अभी आई है इसमें, अभी थोड़ा सा पिकअप सही हुआ है। तो भाई आप देख रहे हो, गाड़ी स्टार्ट है तो इंजन बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन कर रहा है, और जब आइडल पे खड़ा है तो आरपीएम फ्लक्चुएट कर रहा है। ऐसे आरपीएम मीटर में शो नहीं हो रहा, लेकिन इंजन से गड़ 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 ऐसी आवाज़ शो कर रहा है। और ईपीसी लाइट और इंजन लाइट भी जब आती है तो ऐसी चीज़ें करता है इंजन। ये आज फाइनली गाड़ी को दिखाने लेके आया है कि क्या दिक्कत आ रही है इसमें गाड़ी में, जो कि अभी इंजन चेक लाइट आई है, अभी आई है ये, अभी कुछ दिन थोड़ी देर से नहीं थी, और मतलब अभी चलाने में कोई दिक्कत नहीं है। तो लेकिन आज चेक करें कि इसमें ये लाइट किस चीज़ की आ रही है, और इंजन फॉल्टी और पीछे लाइट क्यों आ रही है, और जो प्रॉब्लम कभी कभी आती है इसमें वाइब्रेशन ज़्यादा होती है, पिकअप नहीं पकड़ती, तो वो क्यों आती है। आज हम आ चुके हैं गैरेज पे, दिखाएंगे आज सारी चीज़ें। तो भाई पहले एक बार स्कैन करवा लेते सारी चीज़ों, क्योंकि सेंसर जो है स्कैनिंग के द्वारा पता लगता है कि कौन से सेंसर में फॉल्ट है, जो लाइट है वो किसी से आई हुई है। तो वैसे अगर आपके पास छोटा सेंसर तो उसमें सारी लाइटें नहीं पता लग पाती, सारे कोड्स नहीं आ पाते क्या क्या चीज़ का है। अगर प्रॉपर सेंसर है तो उसमें पता लग जाता है कि कौन कौन सी चीज़ों के फॉल्ट आए हुए हैं। एक अच्छा स्कैनर भी आपके पास ज़रूरी है। अगर आपके पास छोटे वाला स्कैनर है, छोटी दुकानों पर उन पर ये चीज़ें नहीं रिजोल्व हो पाती है, इसलिए एक अच्छा स्कैनर जरूर चाहिए होता है। इसमें सारे फॉल्ट आ चुके हैं, क्या क्या फॉल्ट है गाड़ी के अंदर, उन सारी चीज़ों के सेंसर्स को साफ किया जाएगा और काम किया जाएगा उन पर भी। तो भाई सबसे पहले सारे स्पार्क प्लग्स और इंजेक्टर खोल के साफ़ किया जाएगा, और जो बाकी सेंसर होते हैं O2 सेंसर, मैप सेंसर, टोटल बॉडी सेंसर और एक्सेलेरेशन सेंसर, सारे सेंसर को निकाल के एक बार साफ़ किया जाएगा अच्छी तरीके से, और चेक किया जाएगा कहीं कोई पार्ट ख़राब या कोई सेंसर ख़राब तो नहीं है। पहले साफ़ करके चला के देखेंगे। ये अपनी पेचकस तो भाई ये टोटल बॉडी है इसकी, और बाकी और भी सेंसर सारे खोले हुए हैं। पहले टोटल बॉडी को साफ़ कर जाएगा, इसके अंदर थोड़ा कार्बन डिपॉजिट हो रखा है, इसको भी साफ़ करेंगे, और ये सारे सेंसर्स को भी साफ़ करेंगे अच्छी तरीके से, और उनको सुखाएंगे भी। तो भाई सभी सेंसर को अच्छी तरीके से साफ़ करवा के फिर एक बार ड्रायर से बिल्कुल अच्छी तरह से साफ़ करके भी कोई वो पार्ट ना रहेगा जिससे कोई शॉर्ट सर्किट कुछ हो सकता हो, तो अच्छी तरीके से साफ़ करवा के फिर इसको दोबारा से हम लगाने लग रहे हैं अभी। और भाई ये मैं आपको दिखा रहा हूँ इसकी कंडीशन सेंसर्स की पहले कैसी थी, और साफ़ करने के बाद हम इनको लगा रहे हैं, क्योंकि पहले से बहुत ज़्यादा कार्बन और मिट्टी थी। इन वजह से भी क्या होता है, कई बार सेंसर जो कोरिलेट नहीं कर पाते आपस में, सेंस नहीं कर पाती किसी चीज़ को, उस वजह से भी कई बार इंजन लाइट और भी कई सारी लाइट आ जाती है, और ऐसी दिक्कतें आ सकती है आपकी गाड़ी में भी। भाई फिर दोबारा से जो है हमने दोबारा सारे सेंसर फिट करने के बाद एक बार दोबारा स्कैनिंग की और सारे कोड्स को रिसेट कर दिया। उसके बाद फिर दोबारा स्कैनिंग की, ताकि उसमें कुछ नहीं आया, कोई कोरिलेशन का ऐसा कुछ मिस फॉल्ट नहीं आया। और फिर उसके बाद एक बार ड्राइव करके देखी गाड़ी की। भाई इसी काम के लिए मैंने फोक्सवैगन सर्विस सेंटर में बात की थी, जो कि उन्होंने बोला था कि इस गाड़ी की टोटल बॉडी चेंज हो सकती है, हम साफ़ नहीं करेंगे इसी की टोटल बॉडी को। टोटल बॉडी की जो उन्होंने कॉस्टिंग बताई थी वो 45,000 रुपये बताई थी, और बाकी जो ये काम इसकी कॉस्टिंग मैं आपको आखिरी में बता दूँ मेरे टोटल कितना लगा है। अगर आपकी गाड़ी में वैसी कोई दिक्कत है तो आप देख सकते हो, इसी तरीके से रिजोल्यूशन हो सकता है। और आपकी अगर कोई और गाड़ी भी है उसमें इंजन लाइट ऐसी कुछ लाइट आ रही है, तो पहले क्या होता है सेंसर्स को आप साफ़ करवा के देखो, लेकिन उसके बाद भी अगर ये चीज़ें नहीं जा रही है तो फिर नेक्स्ट स्टेप होता है पार्ट बाय पार्ट किसी भी सेंसर को चेंज करना। टोटल वाले इसमें कूलेंट थोड़ा पानी ज़्यादा मिलाया होता वो बार पर कम हो जाता था, तो ये वाला रोई का जर्मन कूलेंट डलवा रहे इसमें, देखिए मेड इन जर्मनी, महंगा तो 1000 रुपये का ही लीटर। ये पानी निकल रहा है, तो इसको कैसे पता लगता है पानी निकालना क्या निकालना है? ये बैक आता है इंजन से। अच्छा ये इंजन में जा रहा है, हाँ, उधर से जितना पानी है ना ये फुल हो रहा है, ओवर हो रहा है, तो उधर से निकल रहा है। तो सिर्फ पानी पानी निकालेगा ये? हाँ, जब तक ये वहाँ पहुँचेगा वो पानी निकल जाएगा। पानी अपने आप नीचे रह जाता है कूलेंट में, है मिक्स नहीं होता उसके साथ। था पूरे इसमें 2 से 3 लीटर चलता है, तो 1.5-2 तो मेरे ख्याल से पहले ही पड़ा हुआ इसमें। थोड़ा बहुत तो पहले ये 2 काम कर जाएगी। भाई अभी ये सब काम होने के बाद तो अभी तक तो गाड़ी बिल्कुल ओके रिपोर्ट है,
वैसे वो प्रॉब्लम कभी कभी आ रही थी, ये नहीं थी कि रेगुलर में थी, लेकिन फिर भी अभी वो सारा जो क्लीनिंग कराई है उसके बाद में तकरीबन 50 किलोमीटर चला लिया है। अभी तक तो ऐसा कुछ भी फेस नहीं हुआ है, इंजन लाइट ना है ना कुछ हो रहा है। बाकी ये भी देखते हैं इसी से परमानेंट सोल्यूशन हो जाता है तो थोड़ा सा और चलाएंगे, और आगे कोई दिक्कत आएगी तो आपको बता दूंगा। बाकी अगर आपकी भी वॉक्सवैगन पोलो हो या वेंटो हो या स्कोडा की आप वो रैपिड कह सकते हो, उसमें भी अगर ऐसी कुछ सेम प्रॉब्लम आ रही है कि ऐसे इंजन वाइब्रेशन कर रहा है, ऐसी दिक्कत आ रही है कभी कभी, या इंजन लाइट आ रही है, ये वाला फॉल्ट आ रहा है जो मैंने वीडियो में दिखाया, तो आप भी ये वाला काम करवा के दे सकते हो। एक बार टोटल बॉडी क्लीनिंग और जो बाकी सेंसर क्लीन कराया हमने, उससे आपका काम बन सकता है। और बाकी अगर उससे काम नहीं बना तो फिर तो वो पार्ट ही रिप्लेस होंगे स्टेप बाय स्टेप, जो भी सारे पार्ट होते हैं, ऑटो सेंसर हो गया, टोटल बॉडी सेंसर हो गया, एक्सीलरेटर पेडल सेंसर हो गया, वो सारे पार्ट्स होते हैं। और बाकी आप पहले इनको क्लीन करा के देखो, क्लीन कराने के बाद काम चल जाता तो वेल एंड गुड, नहीं तो फिर वो खर्चा तो है ही आपका। तो भाई कॉस्टिंग की बात करूँ तो मेरे इस काम में लगभग 3,000 रुपये लग गए। 1,000 रुपये का तो मेरा कूलेंट था, अगर मैं कूलेंट को एक्सक्लूड कर देता हूँ तो 2,000 रुपये लगे हैं इसमें क्लीनिंग के, क्योंकि क्लीनिंग अच्छी तरीके से हुई थी, और लेबर्स की और स्कैनिंग की, क्योंकि आप कहीं पर भी स्कैनिंग कराओगे तो 500 रुपये तो आपके नॉर्मल लगते ही लगते हैं, और फिर ये साफ़ हुए और सारी लेबर वगैरह के मिला के तो 2,500-3,000 रुपये खर्चा आ गया था। तो भाई मैंने ये सब काम कराने बाद लगभग गाड़ी को 300-400 किलोमीटर भी ड्राइव कर लिया है, और अभी तक वैसी कोई दिक्कत आई नहीं है, ना ही इंजन लाइट आई है अभी तक। तो मेरा तो सोल्यूशन हो चुका है सिर्फ केवल सेंसर क्लीन करवाने से। तो अगर आपकी गाड़ी में वैसी कोई समस्या आ रही है तो मैं तो कहूँगा पहले आप ये चीज़ काम करवाओ, और शायद आपकी 90% सोल्यूशन आपकी क्लियर हो जाए। लेकिन अगर आपकी टोटल बॉडी ख़राब हो, ऐसा कोई सेंसर ख़राब ही हो चुका है, तो आपको रिप्लेस करवाना पड़ेगा, जिसकी कॉस्टिंग थोड़ी ज़्यादा हो सकती है, नहीं तो आपका 2,000 तक में काम चल जाएगा। और ये सब जो काम एक अच्छे मैकेनिक के पास करवाए, ताकि वो आपके सेंसर्स को हार्म ना करे और ढंग से साफ करे, और जिससे आपके सेंसर बच पाए। इन द फ्यूचर में कोई भी वॉक्सवैगन पोलो या किसी भी गाड़ी से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए जरूर सब्सक्राइब करें। और अगर आपके मन में अभी कोई क्वेरी रह गई हो तो आप कमेंट में डाल सकते हो, मैं जरूर रिप्लाई करूँगा, एक वीडियो के थ्रू या कमेंट में जरूर रिप्लाई करूँगा आपको।